आ गई बम्पर भर्ती। नया मिस्त्री, एक कन्नी वसूली चालू हो गया, इसको भी कन्नी वसूली ला के देना पड़ेगा एक और कल। यहाँ काम चल रहा है, देखो यहाँ गेट लगेगा। सुबह हमने जी गेट मंगाए थे बनवा के, कारीगर से दूसरे वेल्डिंग वाले से, उसने भैया दूसरे बना दिए, तो इनको करने गए हम चेंज, और दूसरे बना रहे हैं, उनको लेकर आएगा तब यहाँ चौखट लगेगी हमारी। एक चौखट में सामने लगेगी और एक रिटर्न में वापस ले जाएगा। ये देखो मिस्त्री यहाँ पर लगे हुए हैं, बाकी उधर वो काम चल